बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है? सब ठीक है? अल्लाह ताला हरियत से ही रखे, सब हरियत से ही हों। मैं आलू और बैंगन की भुजिया बना रही हूँ, तो आप देखें मैं किस तरह बनाती हूँ। टेस्टी भी होगी, इजी भी होगी, जल्दी से आप बन जाएगी इंशाल्लाह आपकी। तो जो भी काम शुरू करें बिस्मिल्लाह करके, जो भी काम करें ना आप, तो बिस्मिल्लाह करके शुरू किया करें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्लाह ताला फिर इंशाल्लाह बरकत भी डालते हैं। और उसके बाद आप जब भी खाना बनाएं तो उसके बाद उस पर इन्ना आतना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतना कल को सरवसल रब्बिका वनहार इन्ना शानिया का होला बता फूंक दे, और इंशाल्लाह उसमें बरकत भी हो जाएगी। और दुरूद पाक मेरे साथ पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। और मेरा चले इंशाल्लाह शुरू करते हैं। ये है ऑयल, इसके बाद प्याज मैंने चॉप कर लेती हूँ, मैं ज़रा जल्दी बन जाता है। टमाटर और मिर्ची अपने हिसाब से, ये सब अपने सब्ज़ी के हिसाब से आपने डालनी है। और अदरक पेस्ट है, अदरक थोम का पेस्ट, और सूखा धनिया है, काली मिर्च, पकौड़ा मिर्च, मसाला साबुत, दूसरा मसाला, नमक, हल्दी, मिर्चें, और ये उसके बाद ऑयल देखें। अब देखें अच्छी तरीके से गर्म हो गया, जब इसमें प्याज डालें। तो प्याज उसमें डालें आप इंशाल्लाह। तो उसके बाद प्याज के बाद आप ना इसमें ना 1 चम्मच ना शुगर डाल दें। तो देखें कि आप बहुत जल्दी से आपके प्याज जो है ना नरम और ब्राउन से होने शुरू हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो आपकी मर्ज़ी है, अगर भूनते वक्त आपने मेथी डालनी है तो डाल लें, जैसे मैंने साथ ही डाल दी थी, उधर प्लेट में डाल रखी हुई थी मैंने। तो आपकी मर्ज़ी है, एंड में डालें, शुरू में डालें, जैसे खुशबू आ जाती शुरू में डालें। ब्राउन हो गया है ना, उसके बाद मैंने अदरक और थोम का पेस्ट डाल दी है, वो थोड़ा भुना है। उसके बाद मैंने टमाटर हरी मिर्च डाल दी है, अब वो भुनूँगी। तो ये भुजिया बन जाती है बड़ी मज़े की, आलू और बैंगन की माशाल्लाह से। तो आपके बच्चे भी बड़े भी सब इंशाल्लाह पसंद करेंगे। तो आप इंशाल्लाह ये बनाई तो आपने मुझे लिखना है कि हमारी अच्छी बनी है इंशाल्लाह से, तो मज़ेदार बनेगी। और उसके बाद नमक आप चेक कर लें, जितना अपने हिसाब से डालना है। मिर्चें भी अपने हिसाब से डालें आप, सब्ज़ी के जितनी आपकी सब्ज़ी है उसके हिसाब से आप डालें, ठीक है। तो नमक तो वैसे भी थोड़ा कम ही डालना चाहिए, बाद में चेक करके भी नमक जो है बंदा बाद में फिर डाल लेता है इंशाल्लाह से। तो इसी तरह आप इसको भूनते रहें। तो अगर पानी की थोड़ी ज़रूरत पड़े तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लें। तो उसके बाद जब ये अच्छी तरह से भून जाए तो आपको पता चल जाएगा कि ये भून गया है अच्छे तरीके से। तो इसमें ऐसे पानी डाल लें थोड़ा सा, तो ज़रा स्वाद भी नहीं लगेगा। तो मैं तो आलू का छिलका उतारती हूँ, उसको धो के रख लेती हूँ, फिर काटती हूँ। और बैंगन जो उसको भी धो के साबुत की धो के रख लेती हूँ, तो फिर इसलिए इनमें पानी नहीं होता ना। तो धोए भी जाते हैं पहले ही, तो पानी भी नहीं होता, तो फिर आपकी हांडी ज़रा जल्दी और ही जल्दी तैयार हो जाती है। तो ऐसे फिर इसमें देखें कुछ भी पानी नहीं है, तो मैंने इंशाल्लाह जल्दी फिर आप जल्दी भी बन जाती है। तो अगर फिर आपको पानी की ज़रूरत पड़ भी जाए, पानी की ज़रूरत पड़ती है, तो आप थोड़ा ऐड कर लें इसमें पानी ज़रूरत के हिसाब से, क्योंकि ये दम में ये गल जाती हैं चीज़ें ना। तो फिर दम दे दें इंशाल्लाह। तो बड़ी जल्दी ये माशाल्लाह से आपकी हांडी भुजिया आलू और बैंगन की तैयार हो जाती है। तो मैंने चेक किया था, इसमें नमक थोड़ा कम था, और सूखा मसाला मैंने पिसा हुआ डाला है, सूखा धनिया मैंने पिसा हुआ डाला है, और नमक कम था, मैंने नमक डाला है। और उसके बाद मैंने ये फ्रीज़ कर देती हूँ मैं धनिया। तो उस फिर धनिया मैंने डाला है ये, ठीक है।
ہاں جی، تو پھر آپ اس کو مکس کر کے اگر کمی ہے اس میں کچھ آلو وغیرہ میں کوئی کچا ہے یا کچھ تو پھر ٹھیک ہے، آپ دم پہ تھوڑی دیر لگا دیں گے تو انشاءاللہ یہ آپ کی ہانڈی ریڈی ہے۔ تو بہت مزے کی ہے، آپ چیک کریں بنا کے، انشاءاللہ ٹیسٹی ہوگی، انشاءاللہ بہت مزے کی ہے۔ تو آپ میرا چینل لائک بھی کریں اور بیل بٹن پہ کو بھی دبائیں، اگلی ویڈیو انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی۔ تو آپ مجھے دعا میں یاد رکھیں، میں آپ کو دعا میں یاد رکھوں گی انشاءاللہ۔ یہ بنائیں تو پلیز مجھے بتائیں۔ تو ٹھیک ہے، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔